दोस्तों आज आपके लिए खांसी की बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी लेके आया हूँ जिसको आप सिर्फ 5 मिनट के अंदर बना सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमने एक पैन के अंदर यहाँ पे 1.5 कप पानी ऐड कर देना है। 1/4 टीस्पून इसके अंदर हम दालचीनी का पाउडर या आप इसके अंदर साबुत दालचीनी भी ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे इसके अंदर हमने 4 से 5 अदद लौंग ऐड कर देने हैं। 1 इंच का हम इसके अंदर अदरक के तकरीबन 2 से 3 पीसेस ऐड कर देंगे। अब इसको हमने यहाँ पे इतना कुक करना है कि ये साइज़ में हाफ़ रह जाए। अब यहाँ पे ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। आपने डेली इसको एक बार यूज़ कर लेना है। इंशाल्लाह आपका जो खांसी की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी।